ये खतिया तारा फाउंडेशन की जानिब से यहाँ पर ये सेब केले लाए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पर फ्री मेडिकल कैंप भी लगा हुआ है खतिया तारा फाउंडेशन की जानिब से। ये नीरो बुनियाद पड़ा हुआ है और ये बाकी मेडिसिन है, ये देख सकते हैं। और ये नीरो बुनियाद और सीलेक के शाशे भी हैं, खतिया तारा फाउंडेशन की जानिब से यहाँ पर आए हुए हैं। ये औरतें यहाँ से आ रही हैं पीछे से, यहाँ पर ये औरतें खड़ी हुई हैं। यहाँ से इनको फल फ्रूट दिया जाएगा सर। यहाँ से इनको सारा ये फल फ्रूट दिया जाएगा, यहाँ चूँकि तादाद ज़्यादा है इसलिए अंदर नहीं ला सकते, देख सकते हैं। वहाँ से रास्ता बनाया जा रहा है। मेडिसिन और जो बाकी हैं वो यहाँ पे रखी हुई हैं, ये देख सकते हैं। ऊपर रख दो, ऊपर रखो इसके।